بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال الله تعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة وقال تبارك وتعالى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون وقال تبارك وتعالى وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب عن البراء بن عازب رضي الله عنه قال عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن المسلم إذا سئل في القبر يشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فذلك قوله يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة رواه البخاري وعن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما في حديث صلاة الكسوف وفيه قال النبي صلى الله عليه وسلم وإنه قد أوحي إلي أنكم تفتنون في القبور رواه البخاري وقال وعن أنس رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن العبد إذا وضع في قبره وتولى عنه أصحابه إنه ليسمع قرع نعالهم إذا انصرفوا أتاه ملكان فيقعدانه فيقولان له ما كنت تقول في هذا الرجل محمد صلى الله عليه وسلم فأما المؤمن فيقول أشهد أنه عبد الله ورسوله وأما الكافر أو المنافق وفي رواية وأما الكافر والمنافق فيقول لا أدري كنت أقول ما يقول الناس فيه فيقال لا دريت ولا تليت أخرجه البخاري ومسلم رحمهم الله وأخرج أبو داود رحمه الله بسند صحيح عن أنس رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إن المؤمن إذا وضع في قبره أتاه ملك فيقول له ما كنت تعبد فإن الله هداه قال كنت أعبد الله فيقول له ما كنت تقول في هذا الرجل ما كنت تقول في هذا الرجل فيقول هو عبد الله ورسوله فما يسأل عن شيء غيرها فينطلق به إلى بيت كان في النار فيقال له هذا بيتك كان في النار ولكن الله عصمك ورحمك فأبدلك به بيتا في الجنة ف
فيقول دعوني حتى أذهب حتى أذهب فأبشر أهلي فيقال له أسكن وإن الكافر إذا وضع في قبره أتاه ملك فينتهره فيقول له ما كنت تعبد فيقول لا أدري فيقال له لا دريت ولا تليت فيقال فما كنت تقول في هذا الرجل فيقول كنت أقول ما تقول الناس فيضربه بمطراق من حديد بين أذنيه فيصيح صيحة يسمعها الخلق غير الثقلين الحديث كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تمام تعريف ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اسے ایک اللہ رب العالمین احکم الحاکمین کے لیے ہے جو ہم سب کا خالق اور مالک ہے جس نے ہم سب کو اپنے عبادت کے لیے پیدا کیا اور آخرت بنائی جنت و جہنم کو پیدا کیا تاکہ جنت اہل جنت جنت میں داخل ہوں اہل النار دوزخی دوزخ میں داخل ہوں اللہ رب العالمین جو چاہتا ہے وہی ہوتا ہے جو اس پر ایمان لائیں گے نیک عمل کریں گے وہ ان سے راضی ہوگا اور ان کو جنت میں داخل کرے گا جن کی زندگیاں ایمان سے عمل صالح سے خالی ہوں گی وہ لوگ جہنم کی آگ میں جلیں گے اللہ رب العالمین ہم سب کی حفاظت فرمائے سبحان اللہ ما عظم شانہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم صلاۃ وسلام ہو اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہوں نے ہم تک اللہ کا دین پہنچایا جنہوں نے ایمان اور عمل کی دعوت دی ایمان اور عمل کا طریقہ سمجھایا سکھایا ایک ایسا دین دے گئے ہمارے لیے جو روشن ہے واضح ہے جس کی رات بھی دن کے جیسے روشن ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید حمد و صلاۃ کے بعد آج 17 ربیع الآخر 1442 ہجری مطابق 2 دسمبر 2020 عیسوی آپ کی خدمت میں لائف جدہ سعودی عرب سے یہ سلسلہ یا سلسلے کا ایک درس ایک لیکچر آپ کی خدمت میں پیش ہے موت سے جنت تک کا سفر سلسلہ موت سے جنت تک کا سفر پچھلے درس میں یا پچھلے لیکچر میں ہم نے آپ کی خدمت میں مرنے کے بعد انسان کی روح کہاں جاتی ہے اور اس کے ساتھ کیا معاملے ہوتے ہیں اور روحوں کی تفصیلات بیان فرمائیں ذکر کیا کتاب و سنت اقوال سلف کی روشنی میں آج کا یہ درس اس سے بعد کا مرحلہ قبر کی آزمائش جس کو عربی میں فتنہ قبر کہتے ہیں قبر کے سوالات کتنے ہوں گے کیا ہوں گے صحیح جوابات ان کے کیا ہیں غلط جواب کیا ہے صحیح جواب دینے پر کیا ہوگا غلط جواب دینے پر کیا ہوگا اور یہ سوالات کون سی زبان میں کیے جائیں گے اور کیا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھا کر سوال کیا جائے گا یہ اور اس سے جڑی چند باتیں اسی مسئلے سے متعلق اور اسی طریقے سے جو جڑی ہوئی اہم بات ہے کہ ثابت قدمی کیسے ہوگی کیا کریں ہم دنیا میں کہ جس سے ہمیں قبر کے سوالات کے صحیح جواب دے سکیں یا آسانی ہوگی یہ تمام باتیں انشاءاللہ آج کے اس درس میں آپ کی خدمت میں پیش ہوں گے توجہ سے سماعت فرمائیے عربی زبان میں فتنہ قبر کہا گیا یا حدیثوں میں فتنہ قبر کہا گیا فتنہ کا معنی مختلف ہوتا ہے یہاں فتنہ کا مطلب آزمائش ہے چونکہ سوالات کر کے یا امتحان کہیں آپ قبر میں ہر انسان سے سوالات کیے جائیں گے تین اہم سوالات رب کے متعلق دین کے متعلق
نبی علیہ السلام کے متعلق سوالات کیے جائیں گے دو فرشتوں سے. دو فرشتے سوال کریں گے تو اس کو کہتے ہیں فتنہ قبر. یہ آزمائش ہوگی, جواب صحیح دینے پر انعام ہوگا, نعمت ملے گی جو قبر میں ہوگی برزخ کی زندگی میں, اور غلط جواب دینے پر قبر میں عذاب ہوگا. تو اس کو کہتے ہیں فتنہ قبر. قرآن اور حدیث اور سلف صالحین کے اقوال سے یہ بات ثابت ہے کہ مرنے کے بعد ہر انسان سے سوالات ہوں گے, اس آزمائش میں مبتلا کیا جائے گا, یعنی قبر کا فتنہ ہوگا جس کو فتنہ کہتے ہیں. قبر کی آزمائش ہوگی اس میں کوئی شک نہیں ہے, آیتیں اس پر دلالت کرتی ہیں, نبی علیہ السلام کی حدیثیں اس پر دلالت کرتی ہیں. میں نے آپ کے سامنے آیت بھی پڑھی, چند احادیث بھی پڑھی, ابھی میں ان کا ترجمہ انشاءاللہ رکھوں گا آپ کے سامنے تاکہ ہمیں یقین ہو, اور الحمدللہ ہم ایمان رکھتے ہیں, ہمارا ایمان بڑھے زیادہ ہو کہ یقیناً یہ معاملہ ہر ایک کے سامنے آنے والا ہے. جب معاملہ یقینی طور پر ہمارے سامنے آنے والا ہے, مطلب ہم سے سوالات کیے جائیں گے, تو پھر اس کی پریپریشن, استعداد, تیاری کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں, یہ بہت اہم سوال ہے جو ہم اپنے آپ سے مرنے سے پہلے کر لیں تاکہ جوابات کی تیاری کرنے میں آسانی ہو. سورہ ابراہیم کی ایک آیت میں نے پڑھی, اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے, یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ. ترجمہ اس آیت کا یہ ہے, اللہ تبارک و تعالی وہ لوگ جو ایمان لائے, ایک ثابت پکی بات, پکی بات کے ذریعے اللہ تبارک و تعالی اہل ایمان کو دنیاوی زندگی میں اور آخرت میں ثابت قدمی دے گا, ثابت قدم رکھے گا. اس آیت میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ اہل ایمان, الذین آمنوا, جو قرآن میں بہت ساری جگہ آیا, وہ لوگ جو ایمان لائے, کس پر؟ اللہ پر, اور اللہ نے جن جن چیزوں پر ایمان لانے کے لیے کہا, فرشتوں پر, رسولوں پر, کتابوں پر, قیامت پر, تقدیر پر, جو ایمان لے آئے, اللہ تعالی پکی بات. کیا مطلب پکی بات؟ اس آیت کی تفسیر میں حبر الامہ, ترجمہ القرآن, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, هو لا الہ الا اللہ, وہ لا الہ الا اللہ ہے. قول ثابت یعنی پکی بات, یہ لا الہ الا اللہ ہے جو کلمہ شہادت ہے, کلمہ توحید ہے, اسلام کا رکن ہے. تو اس کلمے سے لا الہ الا اللہ کی بدولت اللہ تعالی ثابت قدمی دے گا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. اور تفسیر میں آئی بات یہ کہ آخرت سے مراد عذاب قبر ہے, کہ عذاب قبر سے اللہ نجات دے گا, قبر میں اللہ ثابت قدم رکھے گا لا الہ الا اللہ سے. معلوم ہوا قبر کی آزمائش ثابت ہے, اور ثابت قدمی ان لوگوں کے لیے ہے جو ایمان لائیں گے, اور ثابت قدمی کی وجہ ان کا عقیدہ توحید, لا الہ الا اللہ پر عمل, لا الہ الا اللہ کے تقاضوں پر عمل, یہ ثابت قدمی کی وجہ ہے جو اس آیت سے ہمیں معلوم ہوتی ہے. حدیثوں سے اس کی دلیل بھی ملتی ہے. براء بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ, صحابی رسول, بخاری کی حدیث ہے صحیح بخاری میں, براء بن عازب رضی اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, المسلم اذا سئل فی القبر یشہد ان لا الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ. مسلمان سے جب قبر میں سوال کیا جائے گا, مسلمان سے جب قبر میں سوال کیا جائے گا تو وہ گواہی دے گا, وفی الاخرہ. یعنی اس آیت کی تفسیر میں یہ حدیث صحیح بخاری میں وارد ہوئی ہے, جس سے معلوم ہوا کہ ہر انسان جو مومن ہوگا وہ
ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देगा कब्र में जब उससे सवाल किया जाएगा अल्लाह तबारक व तआला और नबी अलैहिस्सलाम के मुतालिक, तो अल्लाह ताला उसको साबित कदमी देगा और वो साबित कदमी ये है कि वो कहेगा कि मैं अल्लाह की इबादत करता था या मैं अल्लाह को सच्चा माबूद मानता था और मोहम्मद को अल्लाह के बंदे और उनके रसूल मानता था। एक और एक हदीस सही बुखारी में हजरत अस्मा बिन्त अबी बकर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा से साबित है, उस लंबी हदीस है हदीसुल कुसूफ, उसमें ये अल्फाज आए हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया وَإِنَّهُ قَدْ أُوحِيَ إِلَيَّ أَنَّكُمْ تُفْتَنُونَ فِي الْقُبُورِ, मेरी तरफ यह वही की गई है, रसूल सल्लम फरमाते हैं मेरी तरफ यह वही की गई है कि तुम लोगों को कब्रों में आजमाया जाएगा। यह सही बुखारी की जो हदीस, एक लंबी हदीस का टुकड़ा है, इस हदीस से भी यह बात साबित है कि कब्र में आजमाइश होगी। तीसरी दलील और आखिरी दलील, उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला फरमाती हैं और यह भी बुखारी में है, उम्मुल मोमिनीन आयशा रजी अल्लाह तआला फरमाती हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में दुआ करते थे اللهم إني أعوذ بك من الكسل والهرم والمأثم والمغرم ومن فتنة القبر وعذاب القبر, نبی علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگتے تھے سستی اور کاہلی سے اور گناہوں سے اور قرض سے اور قبر کے فتنے یعنی آزمائش سے اور قبر کے عذاب سے۔ ये भी सही बुखारी की हदीत है जिसमें अल्लाह के नबी की दुआ हमें मालूम होती है और ये दुआ मशहूर है, आप पढ़ते होंगे नमाज में यकीनन कि अल्लाहुम्मा इन्नी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चार चीज़ों से अल्लाह की पनाह मांगते थे, बहुत सारी हदीसें इस सिलसिले में आई हैं। तो ये आयत और ये हदीसें जो अभी तक आपने सुनी, ये जो है दलील है इस बात की कि हर इंसान को उसके कब्र में सवाल किया जाएगा और आजमाइश होगी। अहले ईमान के लिए साबित कदमी होगी उनके अकीदे और ईमान की बदौलत, काफिर और मुनाफिक जो हैं, जो अहले कुफर हैं, उनको अदाब दिया जाएगा जिसकी तफसील आगे आ रही है। यहां एक मसले की वजाहत करते हुए बात को आगे बढ़ाता हूं कि ये सवालात क्या होंगे और वो क्या तीन होंगे या चार होंगे वगैरह। कब्र में सवालात होंगे, पूछा जाएगा, अच्छा भाई कब्र सबको मालूम है कि जमीन के गड़े को कहते हैं, तो वो इंसान जिसको मछली निगल जाए या पानी में डूबकर मर जाए या जिसको जो है जिंदा जला दिया जाए या चील और कौवे उसको नोचकर खा लें या उसकी राख को हवा में बिखेर दिया जाए, यानी उसकी मौत इस तरीके से हुई, तो क्या इन लोगों से भी सवाल होगा? जी हां, कब्र के बारे में कहते भाई इंसान मरने के बाद जहां भी पहुंचता है, मरने के बाद चाहे वो पानी में रहे, हवा में राख बनकर बिखर जाए, हवा में कोई उसका निशान ना रहे या मछली के पेट में चला जाए या उसको खत्म कर दिया जाए, बॉक्स में रख दिया, कोई भी शक्ल हो, कैसे भी मौत हो इंसान की, हां याद रखिए बात, अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बात पर कुदरत रखता है कि उसको जिंदा करेगा और जिंदा करने के बाद उसको सवाल किया जाएगा वहीं पर, जैसे भी वो उसकी खबर है। उलमा ने यह बात बयान फरमाई, अगर जैसे मुसलमानों को दफनाते हैं तो वो उनकी खबर है, अगर किसी को कौवे नोच के खा गए, जहां भी वो रहेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन के इल्म गैब में वो चीज है, वो उसकी खबर है, कोई पानी में डूब कर मर गया वो उसकी खबर है। तो हर इंसान से, और हमारा मेरा और आपका अकीदा है, ईमान है कि अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखता है, तो अल्लाह ताला जिंदा करेगा, फरिश्ते भेजेगा, दो फरिश्ते मुनकर नकीर आएंगे और उससे सवालात करेंगे, यह बात जहन में रखिए। बुखारी के एक हदीस की तरफ इशारा करते हुए बात को आगे बढ़ाऊं, आपको मालूम है ना, एक बुखारी में हदीस आई है कि एक बाप ने अपने बच्चों से कहा था, वसीयत की थी कि मैं मर जाऊं तो मरने के बाद मुझे जला देना, जलाने के बाद मेरी राख को हवा में बिखेर देना, क्यों अब्बा ऐसी वसीयत कर रहे हैं आप? अब्बा ने कहा कि मुझे डर है कि अगर अल्लाह मुझे दोबारा जिंदा करेगा तो ऐसा अदाब देगा जैसा किसी को नहीं देगा। बच्चों ने कहा ठीक है, आपकी वसीयत यही है तो ऐसी किया जाएगा।
वो मर गया, जला दिया गया उसको, उसकी वसीयत पर बिखेर दिया। अल्लाह ने हवाओं को हुक्म दिया जिंदा करने का, अल्लाह ने जिंदा किया और उससे पूछा बंदा, बंदे मेरे तूने ऐसे क्यों किया? तो उसने कहा कि अल्लाह तेरे अजाब के डर से, तेरे खौफ से मैंने ये बच्चों को कहा था कि ऐसे मेरे साथ मामला मामला कर देना मरने के बाद। अल्लाह रब्बुल आलमीन की हदीस है, अल्लाह तबारक तआला फरमाता है जा मैंने तुझको बख्श दिया। बड़ी अहम हदीस है, शेख उस्मान इब्न तैमिया ने इस हदीस के बड़े फवायद जिक्र किए जो अपनी जगह है। तो इससे भी यह बात मालूम होती है कि मरने के बाद इंसान कहीं भी पहुंच जाए उसको जिंदा किया जाएगा और उससे सवालात किए जाएंगे। जहां तक सवालात का ताल्लुक है तो ये तीन सवालात हैं जो मशहूर हैं, असल तीन ही हैं। वो जो कहते नहीं ना तीन में चार हैं, वो असल वो चौथा सवाल नहीं है, वो हर इंसान से नहीं किया जाएगा। जैसे भी मैं बता रहा हूं असल सवालात तो तीन ही हैं, चूंकि तीन ही सवालात हैं। वो क्या सवालात हैं? मन रब्बू का, मा दीनू का, मन नबीयू का। मुख्तलिफ रिवायतें हैं जैसे अभी मैं बता रहा हूं आपके साथ। तुम्हारा रब कौन है? पहला सवाल, रब की मारिफत, रब के बारे में पूछा जाएगा। मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है? मा दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है? मन नबीयू का, तुम्हारे नबी कौन है? बाद रिवायतों में आया जैसे क्या तुम किसकी इबादत करते थे, ऐसा सवाल किया जाएगा। तुम किसकी इबादत करते थे? बाद रिवायतों में आया इनके बारे में तुम क्या कहते हो, यानी नबी सल्लम के बारे में पूछा जाएगा कि इनके बारे में तुम क्या कहते हो। और उसी को इनके बारे में जो आया ना, वहीं से वो मसला निकला। सूरत दिखाई जाएगी, शक्ल दिखाई जाएगी नबी सल्लम की कब्र में, और दिखाकर पूछा जाएगा इनके बारे में तुम क्या कहते हो। ये डाल दिया दिमाग से, कोई रिवायत में नहीं है, किसी सही हदीस में यह बात नहीं है, बल्कि पूछेंगे फरिश्ते रसूल सल्लम के बारे में, नबी के बारे में। रिवायत मुख्तलिफ, नबी कौन है, रसूल कौन है, इनके बारे में तुम क्या कहते हो। बाद रिवायत में है कि जिनको भेजा गया था नबी बनाकर उनके बारे में तुम क्या कहते हो, जिनको नबी बनाकर तुम्हारे दरमियान भेजा गया था उनके बारे में तुम क्या अकीदा रखते हो, क्या कहते हो। ऐसे सवालात किए जाएंगे। और वो जो चौथा सवाल बाजुल का है ना, बाजुल कहते हैं भाई सवालात तीन नहीं है, तीन नहीं है, तीन नहीं है, चार हैं। तो बाजुल कहते हैं माशाल्लाह भाई, इसका मतलब सिर्फ इनको ही सुनना, उलमा को नहीं सुनना, सारे उलमा कहते तीन तीन तीन। और इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमतुल्लाह ने तो किताब ही बना दी उन तीन सवालात के बारे में, अल्लाह उन पर रहम फरमाए। बेहतरीन किताब जिसको अल उसूल सलाफा कहते हैं, जिसकी शुरुआत मौजूद है, जिसको पढ़ाया जाता है, और बहुत अच्छी किताब है और पढ़ाना चाहिए ताकि पता चले कि ये तीन सवालात क्या है। उसूल सलाफा थ्री इंग्लिश में भी उसके तर्जुमे हुए हैं, बेसिक तीन जो फंडामेंटल्स वगैरह पता नहीं क्या नाम के इंग्लिश में तर्जुमे हुए, इस्लामी बुनियादी उसूल के नाम से। रब की पहचान, क्योंकि रब के बारे में सवाल होगा, रब की इबादत होती है उसके मुताबिक सवाल होगा। दीन की पहचान, दीन के मुताबिक सवाल होगा। नबी इस्लाम की पहचान, वो जो चौथा सवाल बाद रिवायतों में आया है ना, वो असल क्या है, वो बाकायदा सवाल नहीं है। अरे मुसलमान जो तीनों का जवाब दे देंगे या तीसरे का जवाब देंगे, उनसे पूछा जाएगा कि भाई तुम जो कहते हो कि मैं मोहम्मद सलम को नबी मानता हूं, अल्लाह के रसूल मानता हूं, ये अल्लाह के रसूल हैं, मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के बंदे रसूल हैं, कैसे मालूम हुआ तुम्हें? मा इल्मुका का लफ्ज आया है, या कैफ हसलता, कैसे तुमको ये चीज हासिल हुई? सही जवाब देने वाले से किया जाएगा वो सवाल। तो कहेगा मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, जैसे कि हदीस आ रही है, हदीस में मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, या मैंने इल्म हासिल किया, मैं तो मुझे पता चला कि जो है मेरे नबी मोहम्मद सल्लम है, तो वो है। लेकिन असल बुनियादी तौर पर इसमें कोई शक नहीं है कि वो तीन ही सवालात हैं। जो हदीस के अल्फाज हैं वो इस तरीके से हैं कि अल्लाह के नबी सल्लम फरमाते हैं दो फरिश्ते आएंगे, फयातीहिल मलकान। अब हदीसें सुनिए, बरा बिन आज़िब रज़ी की एक हदीस है लंबी, उस हदीस में ये अल्फाज आए, अल्लाह के रसूल ने बयान फरमाया मोमिन बंदा रहेगा, क्योंकि बंदे दो किस्म के हैं, मोमिन या काफिर, काफिर या मुनाफिक होगा, मोमिन बंदा होगा। तो उसके पास आएंगे फरिश्ते, याती ही मलकान, दो फरिश्ते आएंगे, दो फरिश्ते आएंगे, फरिश्ते आकर उसको बिठाएंगे कब्र में। इसको बरज़ख की जिंदगी कहते हैं, जिसकी तरफ हमने पिछले दर्स में इशारा किया था। फयकूलान लह, उससे सवाल करेंगे, क्या? मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है? पहला सवाल, मन रब्बू का, तुम्हारा रब कौन है? तो मोमिन बंदा होगा, जवाब क्या देगा? रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। फयकूलान लह, फिर वो दो फरिश्ते उससे दूसरा सवाल करेंगे, मा दीनू का, तुम्हारा दीन क्या है? फयकुल, दीनी अल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। फयकुलान लह, तीसरा और आखिरी अहम सवाल करेंगे, मा हाज़ा रजुल अल्लज़ी बुइथ फीकुम,
जिनको नबी बनकर नबी बनाकर भेजा गया तुम्हारे दरमियान, उनके बारे में तुम क्या कहते हो, कौन है वो? हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो जवाब देगा, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। जब जवाब दे देगा तो देखिए हदीस के अल्फाज हैं, फयकूलान लह वमा इल्मुका, तुम्हें कैसे पता चला वो रसूलुल्लाह है? तो वो जवाब देगा, वो कहेगा करातु किताब अल्लाह फआमनतु बिह वसद्दक्तु, मैंने अल्लाह की किताब पढ़ी, उस पर ईमान लाया और उसकी तस्दीक की। पढ़ाना कुरान उसने, तो उसको जवाब मिल गया कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, कुरान ने कहा वमा मुहम्मदुन इल्ला रसूल, उसने पढ़ा कुरान, समझ कर पढ़ा, तो वो ईमान लाया, तस्दीक की उसने कि वाकई मोहम्मद अल्लाह के रसूल हैं। तो जब जवाब होंगे सही, फयुनादी मुनादिन फिस समा, आसमान से अल्लाह की आवाज आएगी, अन सदका अब्दी, मेरे बंदे ने सच कहा है। अल्लाह अल्लाह से दुआ है, अल्लाह मुझे और आपको तौफीक दे कि अल्लाह हमारे बारे में यह कहे कि मेरे बंदे ने सच कहा है, सदका अब्दी, मेरे बंदे ने सब सच कहा है। फाफरिशू मिन अल जन्ना, जन्नत का बिछोना लाओ इसके लिए, कब्र में जन्नत का बिछोना लाओ, अल्बिसूहु मिनल जन्ना, और जन्नत के कपड़े लेकर आओ इसके लिए पहनाने इसको। वफ्तहू लहू बाबन इलल जन्ना, एक दरवाजा जन्नत की जानिब खोलो इसके लिए, एक डोर इसके लिए जन्नत की जानिब। काल फयातीही मिन रूहिहा वतीबिहा, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया तो इस हुक्म पर अमल होगा, जन्नत का बिछोना भी आ जाएगा, बिछाना या क्या कह रहे हैं उसको, हसीर वगैरह जो भी कहें, फर्श आ जाएगा जन्नत का, जन्नत के कपड़े पहना दिए जाएंगे, एक दरवाजा खोल दिया जाएगा तो जन्नत की खुशबू, जन्नत की महक कब्र में सुभान अल्लाह उसके पास आएगी। वयफ्सहु लहु फी कब्रिहि मद्द बसरि, और जहां तक इंसान की निगाह जाती है वहां तक, यह हदीस इससे पहले आ चुकी है, जहां तक इंसान की निगाह जाती है वहां तक उसकी कब्र को कुशादा कर दिया जाएगा। फिर उसका नेक अमल, आगे लंबी हदीस है, उसका नेक अमल एक अच्छी शक्ल में आएगा, खूबसूरत खुशबू के साथ, जो हमने इससे पहले हदीस में पढ़ा। ये तो इसके साथ मामला, काफिर का क्या मामला है, क्योंकि मौजू इसी समय काफिर के पास भी आएंगे, ये तो मोमिन बंदा होगा, काफिर बंदे के बारे में कहते हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसके पास भी आएंगे, उसको भी बिठाएंगे, उससे पूछेंगे तुम्हारा रब कौन है, पहला सवाल वही, तुम्हारा रब कौन है, वो कहेगा हा हा ला अदरी, हाय हाय नहीं पता। फयकुलुना लिल्लाह, दूसरा सवाल कहेगा दीन, तुम्हारा दीन क्या है, वो वही जवाब देगा हाय हाय मुझे नहीं पता। तीसरा सवाल कहेंगे इनके बारे में जिनको नबी बनाकर भेजा गया था, क्या कहते हो तुम इनके बारे में, वो कहेगा हा हा ला अदरी। तो फिर आसमान से जो है आवाज आई, गल लगे झूठ कहता है, फिर इसको जहन्नम का बिछोना, जहन्नम के कपड़े, जहन्नम की तरफ एक दरवाजा उसके लिए खोला जाएगा, और उसको लिए कब्र तंग कर दी जाएगी, और उसको तरह तरह से अजाब दिया जाएगा कब्र में, इतना तंग कर दी जाएगी कब्र कि उसकी फसलियां जो है बिल्कुल टूट जाएंगी, फसलियों को मिला दिया जाएगा, यह कब्र का अजाब होगा जिससे अल्लाह के नबी ने अपनी नमाजों में पनाह मांगी है। तो इससे भी यह बात मालूम होती है, तो इस तरीके से जो है उससे सवाल किया जाएगा। कुरान की और भी आयतें हैं जिसमें यह बात बताई गई है कि इस तरीके से कब्र का अजाब काफिरों के मामले में होगा, मुनाफिकीन के मामले भी मुनाफिकीन के साथ भी होगा। जैसा कि मैंने कुछ आयतें पढ़ी, सूरह नाम की एक आयत है जिसमें अल्लाह ने फरमाया इज़ ज़ालिमून फी ग़मरातिल मौत वल मलाइकतु बासितु अयदीहिम अख़रिजू अनफुसकुम अल्यौमा तुज़ज़ून अज़ाबल हून, यह आयत भी इसकी दलील है, फरिश्ते मार मार कर काफिरों की रूहों को निकालेंगे और कहेंगे आज तुमको जिल्लत का अजाब दिया जाएगा, यह कब्र का अजाब है। और इसी तरीके से मुनाफिकीन के बारे में कहा गया, मुनाफिकीन के बारे में अल्लाह ने फरमाया, सूरह तौबा की आयत है, सनुअद्दिबुहुम मरतैन थुम्मा युरद्दून इला अज़ाबिन अज़ीम, दो मरतबा हम उनको अजाब देंगे फिर उनको बड़े अजाब की तरफ ले जाया जाएगा, दो मरतबा उनको अजाब देंगे फिर बड़े अजाब की तरफ उनको ले जाया जाएगा। टोटल तीन हो गया ना यहां, दो मरतबा उनको अजाब देंगे, इसकी तफसीर में उलमा लिखते हैं ये मुनाफिकीन के बारे में बयान किया गया, दुनिया में या तो अल्लाह किसी आफत में मुब्तला कर देगा अजाब, या मोमिनों के हाथों से अजाब देगा उनको कि मोमिन मुनाफिकों को मारेंगे, दूसरा कब्र का अजाब होगा, और उसके बाद जो अल्लाह ताला फरमाता है थुम्मा युरद्दून इला अज़ाबिन अज़ीम, फिर बड़े अजाब की तरफ उनको ले जाया जाएगा, वो जहन्नम का अजाब होगा। ये मुनाफिकीन के मामले में। आले फिरौन के बारे में बताया गया, सूरह गाफिर की आयत मैंने पढ़ी, अल्लाह ताला फरमाता है वहाक बि आले फिरौन सूउल अज़ाब النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون اشد العذاب। बाल लोग कब्र के अजाब का इनकार करते हैं, पता है ना आपको, कहते हैं भाई कब्र का अजाब जो है कुरान से साबित नहीं,
وقت نہیں ہے کہ میں تفسیر, صرف ایک بات بتاتا ہوں آپ کو یاد رکھنا. یہ کون کہتے ہیں؟ یہ منکرین حدیث والقرآن, یہ اپنے آپ کو اہل قرآن کہتے ہیں, یہ قرآن اور حدیث کے منکر ہیں. کیونکہ جو حدیث کا منکر وہ قرآن کا منکر, جو حدیث کا منکر وہ قرآن کا منکر. کہتے ہیں حدیثوں سے ہے, اس میں اختلافات ہیں اور روایتیں ہیں, برا قرآن میں کہاں ہیں. یہ کیا ہے؟ سنعذبہم مرتین, منافقوں کے بارے میں اللہ کہتا ہے دو مرتبہ ہم عذاب دیں گے ان کو. اور جو آیت میں نے شروع میں پڑھی اللہ تعالیٰ یثبت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت, اس کی تفسیر عبداللہ بن عباس کی, وہ دلیل ہے. اور سورہ انعام کی بھی ایک آیت میں نے پڑھی الیوم تجزون عذاب الہون, وہ آیت دلیل ہے. اور آل فرعون کے بارے میں یہ آیت, ذرا ترجمہ غور سے سنیں کیا کہتا اللہ تعالیٰ, آل فرعون کو برا عذاب گھیر لیا. النار, آگ پر, صبح شام فرعون اور اس کے ساتھی صبح شام آگ پر پیش کیے جا رہے ہیں. اور سن رہے ہیں نا ترجمہ, فرعون اور اس کے لوگ آگ پر صبح شام پیش کیے جا رہے ہیں, اور جب قیامت واقع ہوگی, قیامت قائم ہوگی, کہا جائے گا آل فرعون کو درد سخت ترین عذاب میں داخل کرو. دو باتیں غور سے سنیے, صبح شام آگ پر پیش کیا جا رہا ہے ایک, اور جب قیامت قائم ہوگی کہا جائے گا کہ آل فرعون کو دردناک عذاب میں داخل کرو. قیامت قائم ہوگی سے پہلے آگ پر پیش کیا جا رہے ہیں, یہ کیا ہے؟ عذاب قبر ہے. قبر کا عذاب اس کو دیا جا رہا ہے, قبر کا عذاب اس کو دیا جا رہا ہے, یہ تفسیر ہے اس کی. اور قیامت قائم ہوگی تب اس کو اشد العذاب میں داخل کیا جائے گا, جیسے کہ واضح ہے. یہ بات جو میں ایک بات بتانا چاہ رہا تھا, جو کہتے ہیں نا حدیث کے منکر, جو حدیث کے منکر ہیں اہل قرآن اپنے آپ کو کہتے ہیں, ایک سوال ان سے کیا جائے. قرآن جو موجود ہے دنیا میں, جو پڑھتے ہیں آپ اور ہم, وہ لوگ بھی پڑھتے ہیں نا, ان سے پوچھیں کہ, اور سے سننا, ٹائم ہمارے پاس کم ہے, ان سے پوچھیں تم قرآن کو مانتے ہو حدیث کا انکار کرتے ہو, یہ جو ہم پڑھ رہے ہیں, یہ جو پرنٹڈ ہیں, یہ جو مصاحف ہیں, یہ قرآن ہے؟ کس نے کہا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ختم. جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی کو تو حدیث کہتے ہیں. یہ جو موجود ہے دنیا میں لوگوں کے پاس, پڑھا جا رہا ہے, یاد کیا جا رہا ہے, یہ قرآن ہے نا؟ کس نے کہا؟ کس نے کہا آپ سے کہ یہ قرآن ہے؟ آپ تو نہیں مانتے نا حدیث کو. آپ بولیے کس نے کہا کہ یہ قرآن ہے؟ کس نے کہا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ یہ قرآن ہے, تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا نا, تو اسی کو حدیث بولتے ہیں. میرے خیال سے بات سمجھ میں آ گئی, یہ عقلی دلیل ہے ان کے لیے جو سمجھانے کے. بہرحال علماء نے اللہ جزائے خیر دے جواب دیا. تو یہ منافقین کے بارے میں ہے, اور یہ جو ہے قبر کے عذاب کے متعلق آپ کی خدمت میں چند چیزیں پیش کی گئی. صحیح الجامعہ کی ایک روایت میں نے پڑھی ہے, وہ بھی بہت اہم ہے, میں اس کو پڑھ کر سناتا ہوں. دیکھیں کیسے سوال ہوگا اور جواب نہیں دینے پر عذاب کیسے دیا جائے گا کافر کو اور منافق کو قبر میں. ابو داؤد کی صحیح روایت ہے, صحیح الجامعہ میں علامہ البانی رحمتہ اللہ نے اس کو صحیح قرار دیا ہے, اور صحیح سند سے ہے وہ. انس بن مالک رضی اللہ عنہ کی روایت, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ان المؤمن اذا وضع قبر, لمبی حدیث سے ترجمہ کرتا ہوں وقت کی قلت کی وجہ سے, مومن کو جب اس کے قبر میں رکھا جائے گا, فرشتہ آئے گا, اس سے پوچھے گا تم کس کی عبادت کرتے تھے, وہ کہے گا اللہ نے اس کو ہدایت دی, فإن اللہ ہدا, اللہ نے اس کو ہدایت دی, وہ کہے گا کنت اعبد اللہ, میں اللہ کی عبادت کرتا تھا. پھر اس سے پوچھا جائے گا تم ان کے بارے میں کیا کہتے ہو, وہ کہے گا وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. اس کے بعد اس کو فرشتہ لے کے جائے گا اور جہنم میں اس کے گھر کو دکھائے گا, دوزخ میں اس کے گھر کو دکھائے گا, اور کہے گا یہ تمہارا گھر تھا, اللہ نے تم کو اس سے بچا لیا اور تم پر اللہ نے رحم کیا, اور اس کے جگہ تمہارے لیے اللہ نے جنت میں گھر رکھا ہے. وہ خوش ہو جائے گا سن کر, دیکھ کر, کہے گا دعونی حتی اذهب فأبشر اهلی, مجھے چھوڑ دو فرشتوں, میں جا کر اپنے گھر والوں کو اس کی خوشخبری دے دوں کہ مجھے جنت میں گھر ملا ہے. اللہ اکبر, اللہ مجھے اور آپ کو جنت میں گھر کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب. تو فرشتے کہیں گے اسکن, تم یہی رہو بس, مطلب جا کر خوشخبری تو نہیں دے سکتے دنیا میں, یہی رہو. اس کے بعد کافر کے پاس, جب کافر کو قبر میں رکھا جائے گا,
रसूल सल्लम फरमाते उसके बाद फरिश्ता आएगा उसको झिंझोड़ कर, काफिर को झिंझोड़ कर उससे पूछेगा मा कुंत तअबुद, तुम किसकी इबादत करते थे? वो कहेगा ला अदरी, मुझे नहीं पता। उससे कहा जाएगा ला दरैता वला तलैता, ना तूने इल्म हासिल किया ना तूने कुरान पढ़ा ताकि तुझको पता चलता कि इबादत का लायक कौन है, इबादत किसकी करनी है। उसके बाद दूसरा सवाल उससे किया जाएगा, उससे दूसरा सवाल किया जाएगा तुम इनके बारे में क्या कहते हो, यानी नबी सल्लम के बारे में। वो कहेगा मैं वही कहता था जो लोग कहते थे। ब्लाइंडली फॉलोइंग, अंधी तकलीफ का नुकसान, अंधी तकलीफ का नुकसान। जो लोग कहते थे वही मैं कहता, लोग कहते थे मोहम्मद है रसूल है, मैं भी कहता था रसूल है, लोग जो उनके बारे में कहते थे मैं वो कहता था, मुझे नहीं पता कौन है वो। वो नहीं गवाही देगा कि मोहम्मद अल्लाह के रसूल है। वो कहेगा कुंत अकूलु मा तकूलु नस, लोगों ने जो कहा वो मैंने कहा तकलीफ में इल्म में। फयदरिबुहु, रसूल सल्लम फरमाते हैं उसको फरिश्ता लोहे के हथौड़े से उसके दोनों काने के दोनों कानों के दरमियान ऐसी मार मारेगा कि उससे वो चीखेगा चिल्लाएगा और सिवाय इंस और जिन के सारी मखलूक उसकी चीख को सुनेगी। अल्लाह मुझे और आपको इससे महफूज रखे, आमीन या रब। ये सही अलजामे की रिवायत है जिससे मैं इस हदीस में आप देखें दो ही सवालात हुए दीन के मुताबिक नहीं हुआ ना, तो हदीसों को जमा किया जाता है जिससे पता चलता है कि सवालात क्या हैं उनके जवाब क्या हैं। तो बहरहाल इस सही अलजामे की अनस बिन मालिक रदतुल की हदीस से ये बात हमें मालूम हुई कि अल्लाह के नबी ससम की इस हदीस से कि मोमिन जो है सही जवाब देगा और अल्लाह की इबादत वो करता था तो अल्लाह की इबादत के मुताबिक वो जवाब देगा कि मैं अल्लाह की इबादत करता था, नबी ससम पर ईमान था, जवाब देगा तो उसके लिए खुशखबरी होगी, उसको जन्नत में उसका घर दिखा दिया जाएगा। ये एक फायदे की बात इस हदीस से जो मालूम हुई कि अल्लाह ने जो उसके लिए रखी, और काफिर को जो है वो चूंकि अंधी तकलीद अपने मानने वालों की करता था या अपने साथियों की करता था तो वैसे उसको जवाब देगा मुझे नहीं पता जो लोगों ने कहा मैंने भी वो कहा, तो उसको ऐसा मार मारेंगे कब्र में, जो कि अजाब है ये कब्र का, ऐसा मार मारेंगे कि चीखेगा चिल्लाएगा सिवाय इंस और जिन के सारी मखलूक उसकी चीख को सुनेगी। एक और एक रिवायत है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने पढ़ी है आपके सामने, अब बुखारी मुस्लिम की हदीस है, अनस बिन मालिक रहमतुल्लाह उसके रावी हैं, कहते हैं कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया बंदे को जब कब्र में रखा जाएगा और उसके साथी उसको छोड़कर चले जाएंगे तो वो उनके लौटने की वापस जाने की जूतियों की आवाज को सुनेगा। फरिश्ते दो आएंगे उसको बिठाएंगे और उससे पूछेंगे तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में क्या कहते हो? मोमिन होगा तो कहेगा मैं गवाही देता हूं कि अल्लाह के बंदे उसके रसूल है। काफिर या मुनाफिक होगा, या काफिर और मुनाफिक होगा, वो कहेगा मुझे नहीं मालूम लोगों ने जो कहा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में मैंने भी वही कहा। तो उससे कहा जाएगा ला दरैता वला तलैता, ना इल्म हासिल किया ना तिलावत तूने की, और उसके बाद उसको जो है अजाब दिया जाएगा। इस हदीस पर गौर कीजिए, इस हदीस में एक अहम बात जो बाकी हदीसों में हमने नहीं सुनी वो बात यह है कि आदमी जब मर जाता है उसके कब्र में दाखिल कर दिया जाता है तो उसके साथी जब वापस जाते हैं ना तो जूतियों की आवाज अल्लाह ताला उसको वापस एकदम सारा फू का लफ्ज आया है, वो जब लौट कर जाते हैं कब्रस्तान से वो अल्लाह उसको सुनाता है। इसकी हिकमत उलमा कहते हैं कि ये तुम्हें अकेला छोड़कर जा रहे हैं, मतलब ये सिर्फ ये आवाज अल्लाह उसको सुनाता है। थोड़ा गौर कीजिए, जिनके लिए हम दुनिया भर आखिरत बर्बाद कर देते हैं वो हमें कब्र में अकेले छोड़ के जाएंगे। हदीस में है ना इंसान के साथ जो है तीन चीजें जाती हैं, उसके घर वाले, उसका माल, उसका अमल, दो चीजें वापस आ जाती हैं लौटकर, एक चीज उसके साथ कब्र में रहती है, घर वाले उसके वापस सब, जिनके लिए आखिरत बर्बाद कर दी, नमाजें छोड़ दी, इबादतें खत्म कर दी, और उसका माल वापस नौकर चाकर वगैरह सब, एक ही चीज उसके साथ जाती है और वो है उसका अमल, अच्छा हो या बुरा हो। लिहाजा इंसान सोचे गौर करे। अब यहां अहम मसला यह भी है, एक अहम मसला बताने से कबल आपको ये बताऊं ये सवालात कौन सी जबान में होंगे और ये जवाब किस जबान में दिया जाएगा। इस सिलसिले में हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह ने अपनी शरह में लिखा है हदीसों का जो जाहिर मतलब है, हदीसों से जो जाहिर होता है वो अरबी ही है। हाफिज इब्न हजर रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं अरबी जबान में सवालात होंगे, अरबी जबान में जवाब दिया जाएगा, क्योंकि यही हदीसों से हमें मालूम होता है। अब कैसे अल्लाह सिखा देगा? एक हो सकता है, इब्न हजर रहमतुल्लाह कहते हैं कि हर इंसान से उसकी जबान में भी पूछा जाए। बहरहाल यह बात तो कंफर्म है कि सवालात ही होने वाले हैं तीन चीजों के बारे में। क्या थे तीन चीजें? रब के बारे में पूछा जाएगा, दीन के बारे में पूछा जाएगा, नबी सल्लम के मुताबिक पूछा जाएगा। अब जवाबात सही साबित कदमी अहले ईमान को मिलेगी ला इलाहा इल्लल्लाह से, अकीदे से। देखिए वो जो आयत है ना जो शुरू में मैंने दर्श शुरू किया उसी आयत से, उसमें क्या है कि
खबर में साबित कदमी अहले ईमान को अल्लाह पक्की बात से करेगा ना ला इलाहा इल्लल्लाह, चूंकि वो ला इलाहा इल्लल्लाह पर उनका अमल था, तौहीद पर थे, मजबूत अकीदा था, तो अल्लाह ताला उनको साबित कदमी देगा। और साबित कदमी खबर में यानी सही जवाब देना बहुत जरूरी है। नबी अलैहिस्सलाम इसकी अहमियत देखिए, नबी अलैहिस्सलाम की हदीस हमने इससे पहले पढ़ी थी, आपको याद होगा नबी अलैहिस्सलाम जो ग़ज़वे तबूक का वाक़या था कब्र में, तो नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमा था साथियों से कि भाई इनके लिए साबित कदमी की दुआ करो, फ़इन्नहु युसअलुल आन, अब उनसे सवाल किया जाएगा। दफन तदफीन होने के बाद एक सहाबी का इंतकाल हो गया था ना, तो अल्लाह के नबी ने क्या फरमाया कि अजाब अपने साथी के लिए साबित कदमी की दुआ करो, बस अल्लाहु तफ़रीक फ़इन्नहु अल-आन युसअल, हदीस के अल्फाज़ हैं, अब उससे सवाल किया जाएगा। हमारे पास एक अजीब मसला है, 40 कदम पर जाने के बाद दुआ करते हैं, भाई 40 कदम का जिक्र किसी हदीस में नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मुसनद अहमद की अभी मैंने पढ़ी है या इशारा किया है लंबी हदीस से पहले हमने पढ़ी है, जैसे ही तदफीन का मामला खत्म हुआ, कब्र में तदफीन का मामला खत्म हुआ, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अपने सहाबा से इनके लिए अपने भाई के लिए दुआ करो, साबित कदमी की, मगफिरत की और साबित कदमी की दुआ करो। क्यों? क्योंकि इनसे अब सवाल किया जाएगा, 40 कदम के बाद नहीं मेरे भाई। तो दुआ क्या करेंगे? उलमा कहते हैं कि आप उर्दू में अरबी में अपनी जबान अल्लाह कब्र वाले को या हमारे साथी को साबित कदम रख, साबित कदम। साबित कदमी के लिए क्या करना होगा मेरे भाई? वक्त खत्म हो रहा है, साबित कदमी के लिए चंद चीजें हैं जो मैं इंशाल्लाह अगले दर्श में बताऊंगा आपको, क्योंकि मसला 7:10 हो चुके हैं, यहां पर टाइम खत्म हो गया। साबित कदमी बहुत जरूरी है और उसकी प्रिपरेशन मैं और आप कैसे करेंगे दुनिया में? क्यों भाई? ये नबी सल्लम की एक हदीस हमने पढ़ी, अल-क़ब्रु अव्वलु मनाज़िलिल आखिरा, आखिरत पर जिसका मेरा और आपका ईमान है उसके जो स्टेजेस हैं, मनाजिल हैं, उसमें पहला मंजिल, पहली जगह कब्र है। यहां अगर निकल गए आगे के मराहिल क्लियर, यहां फंस गए आगे जो है उससे ज्यादा बुरा हाल होने वाला है। अब यहां से निकलना कैसे? क्या जवाब बैठकर याद करें मैं और आप, रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह रब्बी अल्लाह? हमारा हाल यह है, अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला फरमाते हैं ला इलाहा इल्लल्लाह है जिसके जरिए जो है साबित कदमी होगी कब्र में। हमारा हाल यह है, हमको ला इलाहा इल्लल्लाह का तर्जमा उर्दू में सही नहीं मालूम, मेरे सामने नहीं है आप लोग, वरना मैं पूछता था आपसे ला इलाहा इल्लल्लाह का क्या मतलब है उर्दू में। आप अपने आप से सवाल कीजिए, कोई कहता अल्लाह के सिवा कोई रब नहीं है, सही है जवाब ये? कोई कहता है ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब एक अल्लाह है दो नहीं है, ये जवाब सही है? कोई कहता ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब एक अल्लाह है बस, उसके सिवा कोई नहीं है, अल्लाह खालिक है, अल्लाह मालिक है, कोई मालिक कहता है, बास तो और आगे बढ़ गए, वो कहते ला हाकिमा इल्लल्लाह बोल दिए, हुकूमत अल्लाह की होना बोल दिए, इलाह को हाकिम से कर दिए, वो तो बड़े खतरनाक है। खैर उनके बारे में तो बड़ा बयान किया गया खुतबों में। तो इसका सही जवाब क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह का उर्दू सही तर्जमा अगले दर्श में। एक और, कैसे मैं और आप प्रिपेयर हो जाएं, जवाबात की तैयारी कर लें ताकि हमें कब्र में जो है सवालात के जवाब देने में आसानी हो और साबित कदमी मिले और जन्नत की खिड़कियां खोली जाएं और जो है जन्नत की ठंडी हवा हमें मिले और जो है हमें जन्नत के कपड़े पहना दिए जाए, जन्नत का बिछोना हो और कब्र के अजाब से हम महफूज हो जाएं, नजात पा लें। इसके लिए क्या करना होगा? अगला दर्स वहीं से शुरू होगा इंशाल्लाह और उसके बाद के मराहिल भी इंशाल्लाह बयान करेंगे। अल्लाह से दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आपको तौफीक दे इस बात की कि हम जो है जो कह रहे हैं, जो सुन रहे हैं, पढ़ रहे हैं, अल्लाह उस पर हमें जो है अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हमको दुनिया और आखिरत में साबित कदम रखे, जन्नत और फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए, जहन्नम की आग से, दुनिया के आजमाइश से हमें महफूज रखे, आमीन। इस प्रोग्राम की इत्तला अपने और साथियों को, बहनों को, भाइयों को कीजिए ताकि सबका फ़ायदा हो सके। जज़ाकुमुल्लाह खैर। कफ़ारतुल मजलिस पढ़ लें। सुभानकल्लाहुम्मा वबिहम्दिका अश्हदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।